हेलो फ्रेंड, मैं डॉक्टर जितेंद्र मोहन भट्टा जौनपुर। कभी कभी हमारे पास पल्सर 200 के मरीज आते हैं जिनकी समस्या समझ में नहीं आती क्योंकि लक्षण परस्पर विरोधी होते हैं। ऐसे में रोगी को पल्सर 200 देनी चाहिए। इस प्रकार के परिवर्तनशील असंगत लक्षण इग्नेशिया में भी रहते हैं तथा ये दोनों ही स्त्रियों को दी जाती है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट सिम्टम नक्स वोमिका 200 की भांति यह भी पाचन संबंधी विकारों में उपयोगी रहती है। लक्षण: प्रातः मुंह का स्वाद खराब, प्रत्येक वस्तु स्वादहीन लगना, जीभ पर सफ़ेद परत, ज़्यादा प्यास पर ब्राइनिया 200 और प्यास नहीं होने पर पल्सर 200 देना चाहिए। प्रातः मुंह सूखा पर प्यास नहीं होती। केक, पेस्ट्री, मसालेदार चर्बी युक्त भोजन से पेट में गड़बड़ी आदि हेरिंग के अनुसार पल्सर के ऐसे विश्वसनीय गुण होते हैं जो नक्स वोमिका में नहीं मिलते। नक्स वोमिका के मरीजों में चर्बी युक्त पदार्थ खाने से प्रातः मुंह सूखा पर प्यास नहीं होती। केक, पेस्ट्री, मसालेदार चर्बी युक्त भोजन से पेट में गड़बड़ी आदि हेरिंग के अनुसार पल्सर 200 के ऐसे विश्वसनीय गुण होते हैं जो नक्स वोमिका 200 में नहीं मिलते। नक्स वोमिका 200 के मरीजों में चर्बी युक्त पदार्थ खाने में कोई गड़बड़ी न होती बल्कि वे तो उसे अच्छे लगते। नक्स वोमिका के रोगी के लिए गर्म तथा पल्सर 200 के व्यक्तियों के लिए ठंडा भोजन ठीक रहता है। नक्स वोमिका के मरीजों में चर्बी युक्त पदार्थ खाने में कोई गड़बड़ी न होती बल्कि वे तो उसे अच्छे लगते हैं। नक्स वोमिका 200 के रोगी के लिए गर्म तथा पल्सर के व्यक्तियों के लिए ठंडा भोजन ठीक रहता है। यह विचित्र बात है कि पल्सर 200 के रोगी का मुंह सूखा रहता है पर प्यास गायब रहती, जबकि मर्क्यूरियस में मुंह नम रहने पर भी तेज प्यास लगती। ऐसा क्यों होता है, इसका कोई संतोषजनक उत्तर नहीं दिया जा सकता। रोगी को आराम मिल जाने से ही काम हो जाता है। पल्सर 200 और नक्स वोमिका 200 के लक्षणों में किसी प्रकार के भ्रम की संभावना नहीं रहती है, लेकिन फिर भी ऐसे अनेक चिकित्सक हैं जो 1-2 घंटे के अंतर में से इन दोनों को अदल बदल कर उपयोग में लाते रहते हैं। कोराइजा पाचन प्रणाली की भांति ही श्लैष्मिक पटल पर भी पल्सर 200 की विशेष क्रिया होती, जो होने वाले स्राव की प्रकृति में दिखाई देती। यह स्राव गाढ़ा नाक की तरह जलनहीन और पीलापन लिए हरे रंग का होता है। नाक से सर्दी का स्राव श्वेत प्रदर, बलगम, प्रमेह, जख्म तथा कान व आँखों का स्राव इसी प्रकृति का दिखाई पड़ता।
पल्साटिला 200 का स्राव गाढ़ा हरा होता है। स्टेनम का कफ मीठा होता है, परंतु कोलीहाइड्रियो तथा सीपिया 200 या 1000 का नमकीन होता है। डॉक्टर सुसलर के पुस्तक टिश्यू रेमडीज के में कैलिसल का स्राव बहुत हद तक पल्साटिला से मिलता जुलता रहता। इसका इधर उधर हट कर होने वाला दर्द, शाम के समय रोग का लक्षण बढ़ना तथा ठंडी और खुली हवा में घुटन लक्षण भी मिलता है। काली हाइड्रियोडिक्स 200 के लक्षणों में भी उस समय कमी हो जाती है जब रोगी खुली हवा में आ जाता है। गर्म कमरे में जाते ही लक्षण फिर बढ़ जाते हैं। पल्साटिला 200 की तरह कार्बोवेट 30 या 200, लाइकोपोडियम 200, फेरमफास 30 या 200 या 6x और सल्फर 200 में भी स्राव और बलगम का रंग कुछ हरापन लिए हुआ होता है। ऐसी बहुत सी दवाएं हैं जिनका कोई न कोई लक्षण समान होता है, परंतु चिकित्सक को चाहिए कि और अन्य लक्षणों को मिलाकर ही औषधि का चुनाव करें। अमेरिका के अल्बनी नामक नगर में यक्ष्मा रोग से पीड़ित टीबी रोग से पीड़ित एक रोगी के इलाज के लिए चिकित्सक को बुलाया गया। इसके पूर्व उसकी एलोपैथिक चिकित्सा हो रही थी। रोगी की शारीरिक जांच पूरी तरह हो जाने पर लोगों ने पूछा कि उसकी राय में रोगी किस रोग से पीड़ित। डॉक्टर ने तुरंत उत्तर दिया, स्टेनम 200। यह एक दवा का नाम है। दूसरी बार पूछने पर भी उसने यही उत्तर दिया। वस्तुतः यह स्टेनम 200 रोग का नहीं बल्कि उस दवा का नाम था जो उसने रोगी के लिए चुनी थी। यह दवा रोगी को दी गई और रोगी चंगा हो गया। तात्पर्य यह है कि होम्योपैथिक चिकित्सा का मुख्य कर्तव्य लक्षण देखकर दवा का चुनाव करना होता है। रोगी किस रोग से पीड़ित है इससे उसे मतलब नहीं रहता। यदि उसने ठीक दवा का चुनाव किया तो रोगी स्वस्थ हो जाएगा। इसके उपरांत हम स्त्री जननेंद्रिय से संबंधित पल्साटिला 200 के लक्षणों की चर्चा करेंगे। वास्तविकता तो यह है कि इस दवा को स्त्री जननेंद्रिय पर अत्यंत तीव्र प्रभाव पड़ता है। वैसे इस औषधि की प्रकृति स्त्रीयोचित होती है कि उसे बिना किसी हिचकिचाहट के स्त्री की औषधि कहा जा सकता है। ग्रीन डिस्चार्ज में पल्साटिला 200, काली आयोडाइड 200, सल्फर 200, स्टेनम 200 देने से लाभ होता है। हार्ट रूम में आग तकलीफ बढ़ने से पल्साटिला 200, कार्बोवेट 30 या 200, लाइकोपोडियम 200 देने से लाभ होता है। नमस्कार दोस्तों।